अच्छा, हमारे हड्डियों में ऐसा आवाज क्यों आती है, लेकिन ये करने में बड़ा मजा आता है। ऐसा है, हमारा हड्डियों में ना जॉइंट्स होता है और उन जॉइंट्स के बीच में गाढ़ा चिपचिपा एक लिक्विड होता है जिसे साइनोवियल फ्लूइड बोलते हैं, जिसका काम होता है हड्डियों का मूवमेंट स्मूथ करना और फ्लेक्सिबल बनाना और हड्डियों का आपस में टकराने से रोकना। तो जब हम फिजिकल एक्टिविटीज करते हैं और हड्डियों को खींचते हैं तो जॉइंट्स के बीच में जो लिक्विड है वो भी खींचेगा, जिसकी वजह से उस लिक्विड्स में एयर बबल्स बन जाते हैं और उस बबल्स जब फूटते हैं तब पट पट आवाज आती है। कुछ लोग सोचते हैं कि ऐसा हड्डियों को खींचने से हड्डियां कमजोर हो जाती है, और ऐसा कुछ भी नहीं होता है। ये देखो, बिंदास चटकाओ। मम्मी उंगली टूट गई।